हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल आयुर्वेदिक सॉल्यूशन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आम की पत्तियों के बारे में। आम की पत्तियों आयुर्वेदिक में भी अच्छा साबित हुआ है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ आम के पत्तियों के फायदे के बारे में। आम की छोटी छोटी पत्तियाँ जो होती हैं उसमें ही सबसे ज़्यादा विटामिन मिनरल पाया जाता है। दोस्तों, आम के फल भी बहुत अच्छे होते हैं। उनकी गुठलियों से भी कई अन्य दवाई बनती है। मैं वो आपको अगली वीडियो में अपने बताऊंगा। फिलहाल हम बात कर रहे हैं आम की पत्तियों के बारे में। आम की पत्ती कई तरीके के अन्य बीमारियों को ठीक कर देता है, जैसे खांसी, अंदर की साफ सफाई, आपकी किडनी, हार्ट। अगर आपको सभी स्वस्थ साफ रखना है तो सुबह इसका पाउडर बनाकर या फिर आप इसको चाय के साथ पत्ती डालकर भी आप इसका सेवन कर सकते हैं सुबह शाम, जिससे आपकी कई अन्य बीमारी ठीक हो जाएंगी। अगर आपको खांसी आती हो तो आप इसके पत्तियों को तोड़ के जो ऊपर का पार्ट होता है उसको आप मुंह में रखें, जिसे ढेपी बोला जाता है। उससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। एक बात आप जरूर ध्यान रखें, अगर आप आम की पत्तियां या आम को तोड़ रहे हैं तो आप उसका रस जो गिरता है, जिसे तोड़ भी बोलते हैं, जो रस गिरता है उसे अपने शरीर पे ना लगने दे, उससे इन्फेक्शन भी हो सकता है। एलर्जी की भी संभावना होती है। हमारे घरों में आम की पत्तियों की कई भी लाभ होते हैं, जैसे कि हम इन्हें पूजा में भी इस्तेमाल किया करते हैं, परंतु ये दवाई आयुर्वेदिक में बहुत ही अच्छे साबित होते हैं। जैसे कि मैंने अब आप सबको बताया कि खांसी, किडनी और अंदर के सभी शरीर की सफाई करने के लिए और तो और इसके कई अन्य फायदे होते हैं। जैसे कि अब मैं आपको बताने वाला हूँ इसके दूसरे फायदे। जैसे कि अगर कोई मधुमेह के मरीज है तो इसके पाउडर बनाकर सुबह शाम एक चम्मच खाए तो उसकी मधुमेह की बीमारी ठीक हो जाएगी। और तो और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मैं फिर से कहता हूँ कि आप मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय। हम मिलेंगे अगली वीडियो में।